अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आप देख सकते हैं क्या ही ज़बरदस्त नज़ारे हैं। मैं ऊंचाई पे खड़ा हूँ, ये पानी काफ़ी नीचे है, तो मैंने कहा आप लोगों के साथ शेयर करूँ। लेकिन आप देख सकते हैं क्या ही ज़बरदस्त नज़ारा है। तो मैंने कहा नज़दीक से भी शेयर करूँ। मैं नीचे उतर आया हूँ काफ़ी। लेकिन आप कैसी लगी मेरी वीडियो, दुआ में याद रखें। अल्लाह हमें ना